ट्रैक्टर चलाने वालों की जिंदगी। देख बे, मैं 2 रोटी खा के आता हूँ, तब तक तू धीरे धीरे ट्रैक्टर चला, ठीक है ना? आओ मैं भी 2 रोटी खा लेता हूँ यार। जब इसके घर से हेपल क्या है ना तू बे, आराम से ट्रैक्टर चलाइयो। अरे भाऊ आँख खोल करके विश्वास करो तुम मेरे पे। हाँ ठीक है, आराम से चला। अरे भाऊ ट्रैक्टर फंस गया ऊपर। घोसड़ी के तू नीचे उतर नीचे। ये क्या कांड कर डाला बे तूने भाई? अरे भाऊ थोड़ी सी गलती हो गई। हराम कर साले, मालक आएगा तो जान ले डालेगा मेरी बे। क्या कर दिए बे तुमने तो पूरा बे, मालक पूरा फंसा के पूरा रोटी नाश्ते से पूरी चिपक गई पूरी। कौन सा हराम खोर की ये तो हरकत है रे? वो ट्रैक्टर फंसा के रख दिया। अब उसका नाम बता, चल बता। अरे मालक ये हराम खोर, ट्रैक्टर फंसा